भी समझदारी है कि चलो क्या करना है। अब जैसे खुद अपना भविष्य का वो लंच में पापा कह रहे थे कि अभी 11th ट्वेल्थ में कह रहे थे अभी यही साल है जिसमें मैं बोल रही हूँ उसके बाद तुम्हें अपनी मर्जी का ही करना है। पापा भी लगे पड़े हैं कि यहाँ से कॉल करने में कि उधर उधर काम उधर एसडीएम से बात कर ली, मेरे को बस जाना है और साइड में। अब तो बहुत गलत सिस्टम हो गया है, बहुत टाइम लगा रहे हैं। और आज तो उत्तराखंड में भी होता है बॉन्ड विदाउट बॉन्ड, जिन्होंने बॉन्ड की साइन की उनकी कम फीस है, विदाउट बॉन्ड की ज़्यादा फीस है, 5 साल वही जॉब करेंगे। मैंने जो ठीक लगता है वही करना है, क्योंकि अगर पापा कहते बीएससी करने में कोई फ़ायदा नहीं होता, मेरे को फिर कोई कोर्स करना पड़ता, प्रोफेशनल डिग्री लेने के लिए फिर कोचिंग लेनी पड़ती। इससे अच्छा एक बार में कर लो जो कोर्स करना है। BAMS BHMS का देखा तो बोल रहे थे कि आगे ज़्यादा स्कोप नहीं होगा, तो मैंने बोला BBS ही सही है, BBS के बाद तो BDS ही आता है। कोई नहीं, मेहनत करिए, मेरे को मेहनत अपने लग गया है, उसके आए थे कितने नंबर आए थे, जैसे मेरे 478 आए, ठीक है, सेकेंड अटेम्प्ट तो उसके आए थे 270 कुछ आए थे, ठीक है, और उसने BBS ले लिया प्राइवेट, तो मैं कह रही थी कि इनको देखो ये डॉक्टर फर्जी डॉक्टर बन रहे हैं बंगाली। तो इसीलिए तो बच्चों का बड़ा वो होता है कि हमारे